मॉर्निंग, आपका स्वागत है मेरे चैनल ई होम्यो विजन में। अभी एक लाइव केस आया हुआ है मेरे पास जिसमें एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है। क्या नाम है आपका? मिसेस भावना गुप्ता। मिसेस भावना गुप्ता जी का केस है। सिंस फ्रॉम लास्ट 7 to 8 years he is suffering from allergic rhinitis along with all the symptoms of allergy। इसमें इनको जो सिम्टम्स आते हैं, सबसे मेन सिम्टम्स इनका रहता है थ्रॉट इन्फेक्शन। थ्रॉट इन्फेक्शन के साथ इनको प्रॉब्लम आती है फ्रीक्वेंट स्नीजिंग की, लगातार छींकें आती हैं आपको, साथ में लैक्राइमेशन होता है, आंखों से पानी आता है। ये 100% सिम्टम्स जो होते हैं एलर्जिक राइनाइटिस के होते हैं, जिसमें पेशेंट की इम्यूनिटी वीक रहती है। जैसे ही सीजन चेंज होता है, ठंडे से गर्म में आते हैं, गर्म से ठंडे में आते हैं, प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। एग्रेवेशन जो होता है, इनकी प्रॉब्लम बढ़ती है जैसे वेकअप, आप उठने के बाद, मतलब जैसे सुबह सो के उठते हैं तो प्रॉब्लम इनकी बढ़ जाती है। क्योंकि क्या होता है कि बॉडी का टेम्परेचर चेंज होता है, रात भर जब सोते हैं डाइजेशन प्रोसेस होती है, मेटाबॉलिज्म होता है, साथ में एम्यूलोरेशन। आपको आराम कैसे लगता है? एंटी एलर्जिक मेडिसिन लेने के। अभी तक ये एंटी एलर्जिक मेडिसिन ले रहे थे एलोपैथी में, सेट्रिजिन, एंटी एलर्जिक जैसे एलिग्रा आती है, सेट्रिजिन आती है, ये सब मेडिसिन लेके ये पैलिएट कर रहे थे प्रॉब्लम को। जैसा आप जानते हैं होम्योपैथिक में हम लोग क्योर करते हैं, इसमें हम लोग इनकी गैस्ट्रिक ले रहे हैं, एसिडिटी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी है, साथ में डस्ट एलर्जी है, कोल्ड से एलर्जी है, इचिंग की प्रॉब्लम ज़्यादा है इनको, थ्रॉट में इचिंग हो जाती है। जैसे ही एलर्जिक प्रॉब्लम बढ़ती है, सीजिंग बढ़ती है, गले में इचिंग वगैरह होती है, साथ में स्मेल, सेंस ऑफ टेस्ट सेंटर्स जो होते हैं टंग में, वो थोड़े से इनके अभी कम हो गए हैं। जैसे टेस्ट की प्रॉब्लम आती है, टेस्ट ज़्यादा इनको महसूस नहीं होता है। स्मेल की प्रॉब्लम है, सेंस जो होते हैं हमारे 5 सेंसेस, उसमें से स्मेल की प्रॉब्लम, स्मेल नहीं आ पा रही है अच्छे से, क्योंकि बेसिकली ब्लॉकेज टाइप का हो जाता है सेंस का। इचिंग तो मैंने आपको बताया, ये सभी सिम्टम्स हम इनको रेकमेंड मेडिसिन देंगे, एलर्जिक मेडिसिन देंगे, 8 नंबर मेडिसिन देंगे। ये सभी मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। साथ में हम इनको एलआर8 टैबलेट देंगे, एलआर8 वैक्सीन की टैबलेट है, 2 टैबलेट 3 टाइम्स देंगे। और अगर ऐसे ही कुछ केसेस आपके पास आते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं 9893064165। मेरा यूट्यूब चैनल है ई होम्यो विजन। साथ में मैं इनको भी प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ। सभी जनरल मेडिसिन 30 से स्टार्ट करेंगे, 200 और 1 M तक लेके जाएंगे। 3 महीने का कोर्स है, 3 महीने में कंप्लीट की और मिलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोस। थैंक यू सो मच।